पता है, ये फ्रिज रिपेयर करना एक आर्ट है। इस कंप्रेसर को देखो, कितना गंदा है। तो पहले इसको इतना गर्म करते हैं कि ये ग्लो करने लगे। फिर आती है ये कॉपर की रॉड जो धीरे धीरे मेल्ट होके लीक को सील करती है। एक गलती और पूरा काम खराब। जब ये पूरा हो जाता है ना, वो फीलिंग अलग ही होती है। और हो गया काम। अब ये फ्रिज नया जैसा चलेगा। आपका क्या ख्याल है?